أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز علماء اکرام برادران اسلام پردہ نشین خواتین ملت ہر طرح کی بڑائی بزرگی کبریائی عز و شان اسی اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لئے لائق و زیبا ہے جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے جس نے انسان پر بے شمار نعمتیں نازل کی ان میں سے ایک نعمت اولاد کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے اس کے بعد بے شمار درود و سلام ہو انبیاء علیہم السلام پر خصوصاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جنہوں نے اولاد کی تربیت کے سلسلے میں بے شمار اصول بیان کیے تربیت کے جو اہم پہلو ہیں اہم گوشے ہیں کہ والدین اپنی اولاد کو کیسے تربیت کرے کیسے سماج کا ایک بہتر فرد بنائیں ان سب چیزوں کی رہنمائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے محترم سامعین اپنی بات کو شروع کرنے سے پہلے میں مسجد رحمانی کے ذمہ داروں کا اسی طریقے سے ذیلی جمعیت اہل حدیث بنگلور کے ذمہ داروں کا اور جو لوگ بھی آج کے اس پروگرام کو پروگرام کے انعقاد کرنے میں جس قسم کی بھی کاوش کی ہے کوششیں کی ہے سب کا ممنون و مشکور ہوں کہ انہوں نے ایک موقع دیا کہ آج کی اس مجلس میں کچھ قرآن اور سنت کی باتیں سننے اور سنانے کا ایک موقع فراہم کیا سب سے پہلے اللہ کا شکر گزار ہوں پھر اس کے بعد میں سارے منتظمین کا شکر بجا لاتا ہوں کہ انہوں نے
हालात के हिसाब से लोगों को दोबारा अपने जो आपसी हुकूक़ हैं उसकी याद दहानी और तस्कीर के लिए इस किस्म के इजलास इनेकाद किया, तो इन लोगों का भी शुक्रगुज़ार हूँ। देखिए, आज की इस महफिल में मुझे जिस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए कहा गया है वो औलाद के हुकूक़ हैं। औलाद के हुकूक़ हैं, एक तो ये कि वालिदैन के हुकूक़ हैं, दूसरा औलाद के हुकूक़ हैं। इन दोनों के आपसी हुकूक़ की अदायगी से बेहतरीन समाज तश्कील पाता है। वालिदैन अपने औलाद के हुकूक़ अदा करें, औलाद अपने वालिदैन के हुकूक़ अदा करें, जब आपस में एक दूसरे अपने अपने तकाज़ों के मुताबिक इन हुकूक़ की अदायगी करें, तब ऐसी सूरत में एक बेहतरीन मुआशरा दुनिया में जन्म लेता है। तो बेशुमार हुकूक़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किए। सबसे पहले औलाद के ताल्लुक़ से मुझे जो बात करने के लिए कहा गया है, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में औलाद के ताल्लुक़ से कहा कि औलाद बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह की जानिब से, औलाद एक बहुत बड़ा तोहफ़ा है अल्लाह ताला की जानिब से। जिन लोगों को मियाँ बीवी को औलाद है वो ये समझते हैं कि माशरे में हम एक मुकम्मल मर्द हैं, अल्लाह ताला ने मुझे साहिब औलाद बनाया है, अल्लाह ताला ने मुझे औलाद से नवाजा है, मैं एक मुकम्मल माँ और बाप हूँ, कि जिनको अल्लाह ताला ने औलाद से नवाजा है बहुत बड़ी नेमत है। तो दुनिया के अंदर माँ बाप ये समझते हैं कि ये नेमत है मेरे लिए, बचपन में भी वही कोशिशें, औलाद जब जवानी को पहुँचती है वही कोशिशें, औलाद जब बुढ़ापे को पहुँचती है वही उम्मीद लगाए बैठते हैं कि हमारी औलाद आज भी हम पर क्या करेगी, साया बन के ज़िंदगी गुजारेगी। इस किस्म का बुढ़ापे में माँ बाप अपनी औलाद से ये हक मांगते हैं कि बुढ़ापे की हालत में हमको तुम्हारी देखभाल की ज़रूरत है। तो हर मरहले में औलाद माँ बाप के लिए नेमत है, हर मरहले में समाज का एक बहुत बड़ा हिस्सा है औलाद, आने वाली नस्लों की तरबियत करना। तो इस्लाम ने जहाँ औलाद को कहा कि माँ बाप के हुकूक़ अदा करे, माँ बाप की देखभाल करें, माँ बाप को उफ़ तक ना कहें, माँ बाप की हमेशा आप खबरगीरी करें, उनकी इताअत करें, उनकी फरमाबरदारी करें, तो इसी तरीके से एक पहलू पर हमारी गुफ्तगू बहुत ज़्यादा होती है। माँ बाप की हुकूक़ की अदायगी के ताल्लुक़ से बेशुमार आप मजलिसों में सुनेंगे, लेकिन दूसरा जो पहलू है कि माँ बाप को भी औलाद के हुकूक़ अदा करना है, उनकी भी परवरिश कैसे करनी है, तरबियत कैसे करना है, समाज का एक फ़र्द, बेहतरीन फ़र्द कैसे उसको बनाना है, इससे भी इस्लाम ने इसकी भी रहनुमाई की है। इस पहलू पर भी हमको गुफ्तगू करना है, उस पर भी गौर व फिक्र करना, कुरान और हदीस की तालीमात से अपने आप को इन सारी चीज़ों से जोड़ना ये बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, जहाँ औलाद के हुकूक़ के ताल्लुक़ से कुरान और हदीस में बयान करते हैं, तो उसमें कुछ हुकूक़ मैं आपके सामने जो अहम है मुख्तसर अंदाज में बयान करूँगा, सारे हुकूक़ की तरफ नहीं, जो मैंने मुनासिब समझा उन हुकूक़ की तरफ मैं आपको रहनुमाई करता चलूँगा। तो वालिदैन को औलाद पर जो हक है, सबसे पहला हक ये है कि वालिदैन अपने बच्चों का नाम अच्छा रखें। वालिदैन जो है अपने बच्चों के नाम के इंतखाब में समझदारी से काम लें, नाम अच्छा रखें। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतरीन नाम अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान है, या कि अंबिया अलैहिस्सलाम के नाम है, ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बच्चे का नाम इब्राहिम रखा, तो इस तरीके से अंबिया अलैहिस्सलाम के नाम है, या कि सहाबा इकराम के नाम है, तो इस तरीके से इन नामों का इंतखाब करें तो ये सबसे बेहतर है। इसलिए कि नामों के इंतखाब से बच्चों पर उसका असर होता है, बच्चों पर उसकी तासीर होती है, इसीलिए सबसे पहले माँ बाप को बच्चों के नाम के इंतखाब में समझदारी होनी चाहिए, उसका नाम बेहतर से बेहतर रखना चाहिए। तो ये नाम का इंतखाब से बच्चों का असर होता है, तो लिहाजा इस सिलसिले में माँ बाप को कुरान और हदीस के अंदर जो नाम बतलाए गए हैं उन नामों का इंतखाब करना चाहिए। देखिए, सईद बिन मुसय्यिब रहिमहुल्लाह का वाकया है
कि उनके दादा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा था उनके दादा से कि तुम्हारा जो नाम है उस नाम को तुम तब्दील कर लिया करो। नाम था उनका हजन, गमगीन। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपना नाम बदल लो। तो उन्होंने कहा नहीं अल्लाह के रसूल, ये मेरे अपने माँ और बाप का रखा हुआ नाम है, मैं तब्दील करना नहीं चाहता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। तो सईद बिन मुसय्यिब रहिमहुल्लाह जो सैयदुत ताबईन हैं वो कहते हैं कि काश के हमारे दादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत को कबूल करते तो बेहतर होता, इसलिए कि आज तक हम में हमेशा गमजदा रहते हैं, हमेशा हमारी हालत तकलीफदा रहती है। कहीं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बात कबूल कर लेते और उनका नाम बदल जाता तो इसी सूरत में बेहतर होता। तो नाम का इंतखाब अच्छा करना चाहिए, नाम का इंतखाब अच्छा हो। अंबिया अलैहिस्सलाम के नाम रखें या एक सहाबा का नाम रखें, लेकिन बदकिस्मती ये है कि आज का माहौल ऐसा है कि हमारे अपने बच्चों का नाम ऐसा रखें पिछली दुनिया में कभी ऐसा नाम ना गुजरा हो, है नहीं? पिछली दुनिया में कभी आदम अलैहिस्सलाम तक वो नाम ना गुजरा हो ऐसा नाम अपने बच्चों को रखें। अब उसके लिए कभी कुरान में क्या होता है, अल्लाह ताला जन्नत का तस्करा करता है, कभी जहन्नम का तस्करा करता है। तो इन नामों में कभी कभी अल्लाह ताला जन्नत और जहन्नम के बजाय दूसरे नामों से भी उनको याद किया है, तो उन नाम भी रख देते, इसलिए कि कुरान में आया है, जैसे वैल है। तो ऐसे नाम रखते हैं जिसका ना सर है ना पैर है, ना माना है ना मतलब है, ना उसका कोई मफहूम है। तो लिहाजा नाम ऐसा रखे जिसका माना मतलब हो, जो अंबिया अलैहिस्सलाम के नाम हो, जो सहाबा कराम के हो, ऐसे नामों का इंतखाब करें, इसलिए कि इन नामों के इंतखाब से हमारे बच्चों पर भी वो असर होगा, उसका असर होगा, उसकी तासीर होगी। इस किस्म का ख्याल रखना चाहिए माँ बाप को, ऐसा नाम नहीं कि इससे पहले कभी, ये सब तकल्लुफात हैं, ये सब तकल्लुफ है कि ऐसा इंतखाब करें जो इससे पहले नहीं। ऐसा कोई दीन में मसला नहीं है, बल्कि आप ऐसे नामों का इंतखाब करें जो अंबिया अलैहिस्सलाम का नाम कुरान मजीद में या सहाबा इकराम के नाम है, इन नामों को बच्चों से उन्हीं नामों को रखा करें। तो लिहाजा माँ बाप का अपनी औलाद पर सबसे पहला हक यह है कि नाम का इंतखाब अच्छा रखे। इसी तरीके से माँ बाप पर औलाद के तई जो हकूक़ आयद होते हैं उनमें से दूसरा हक ये है कि बच्चों का अकीका करें, बच्चों का अकीका करें। ये मशहूर और मारूफ है, हर हमेशा सुनते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बच्चा क्या है, गिरवी रखा होता है, कुल्लु गुलामुन रहीनुम बिअकीकतिही। जब अकीका कर देंगे तो इसी सूरत में वो क्या है, गिरवी से आज़ाद हो जाता है। तो ये अकीका करना ये माँ बाप का हक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अकीका करें बच्चों को, जो है अकीका करना, नाम रखना, फिर इसी तरीके से सर के बाल निकालना, तहनीक करना, ये सारी चीज़ें दाखिल होती हैं। ये माँ बाप का हक है, माँ बाप का हक ये है कि माँ बाप अपने बच्चों का अकीका करें। तो ये जिस तरीके से कोई चीज़ आप गिरवी रखते हैं उस चीज़ को छुड़ाते हैं आप, वरना फिर आपकी चीज़ ज़ाय हो जाएगी। तो इसी तरीके से एक बच्चे का अकीका ना होना वो भी यही है। तो लिहाजा इस्लाम ने माँ बाप पर हक बतलाया कि बच्चों का दूसरा हक जो है अकीका करना, नाम का इंतखाब करना, अकीका करना। तो ये माँ बाप पर बच्चों के तई जो हकूक़ आयद होते हैं उनमें से दूसरा हक है। इसी तरीके से माँ बाप को जो हक आयद होता है खसूसियत के साथ माँ के ताल्लुक से, आजकल का जो माशरा है मगरबी तहजीब याफ्ता दिलदादा है, वेस्टर्न कल्चर को अपनाने के बड़े शौकीन हैं, ऐसे माहौल में आजकल जो माएँ हैं अपने बच्चों को जो इस्लाम ने हक दिया है कि वह फिसालहू फी आमैन, दो साल अपने बच्चों को दूध पिलाएं, माएँ अपने बच्चों को रजात का जो हक है वालिदा का कि वो क्या करेगी, अपनी औलाद को दो साल कमोबेश दूध पिलाएगी। तो आज की जो सोच है, आज का जो नज़रिया है हमारा, हम अपने बच्चों को दूध पिलाएंगी माएँ, तब इसी सूरत में हमारी जो हुस्न जमाल है, हमारी जो खूबसूरती है वो ज़ाय हो जाएगी। हालांकि इससे इतना बड़ा नुकसान है, माएँ जो दूध पिलाती हैं सिर्फ दूध ग़िज़ा की शक्ल नहीं, बल्कि सारी तहजीब, तमद्दुन, नज़रियात, अफकार, ख़यालात, सब चीज़ें आबा व अजदाद की इस तरीके से मुंतकिल होती हैं। अपने बच्चों में अफकार, अपने आबा व अजदाद की तहजीब, ख्यालात, सोच, तहजीब, सब कुछ मुंतकिल होती है बच्चों के
जिस्मान में जिस्म में चली जाती है, अगर ये इससे महरूम रह जाएंगे तो कल ये बच्चे उनके अपने माँ बाप के हकूक कहाँ से अदा करेंगे। तो लिहाजा रजात के सिलसिले में इस्लाम ने जो कहा है, हुस्न व जमाल कमी नहीं, इसमें मजीद बढ़ोतरी होती है। इस्लाम ने जो दीन इंसान पर लगाया है, ये इंसान को कबूल करने के लिए कहा, वो बिल्कुल फितरत के ऐन मुताबिक है वो दीन। तो इस्लाम ने कहा कि माँ के लिए ज़रूरी है कि बच्चों के रजात के सिलसिले में जो हक दिया है वो हक उसका पूरा करे, वरना कल जो है आने वाले दिनों में बच्चा बड़े होने के बाद माँ बाप के हकूक़ कैसे लौटाएगा वापस। हो जब माँ बाप अपने बच्चों पर हकूक़ अदा करेंगे तब ये सोच सकते हैं कि हाँ हमारी औलाद भी हमारे हकूक़ वापस लौटाएगी। तो लिहाजा ज़रूरत है कि तीसरा जो हक इस्लाम ने बतलाया रजात का हक, कि बच्चों को जो दूध पिलाना है वो बहुत इंतहाई अहम और ज़रूरी है। इस मामले में माँ बाप हमेशा कुरान और हदीस के अहकामात पर अमल करना चाहिए। तो मुअज़्ज़ज़ सामईन, तो ये माँ बाप के कुछ हकूक़ थे जो मैंने आपके सामने बयान की। इसी तरीके से चौथा जो हक है एक शौहर पर, एक बाप पर, बाप होने की हैसियत से अपनी बीवी बच्चों पर मुकम्मल तरीके से वो खर्च बर्दाश्त करेगा, मुकम्मल पूरा। इसलिए कि इस्लाम ने शुरू ही से इब्तदाही दिन से शादी ब्याह के बंधन में, निकाह के बंधन में बंधे जाने के बाद शौहर को कहा कि बीवी का जो पूरा खर्च है उसका ज़िम्मा वो शौहर उठाएगा, उससे होने वाली औलाद उसका खर्च पूरे का पूरा शौहर एक बाप उठाएगा। तो यहाँ भी कहा इस्लाम ने हक दिया है एक बाप को, एक शौहर को कहा कि उसके जो बीवी हैं, उसके जो बच्चे हैं, उसके पूरे का पूरा खर्च वही बर्दाश्त करेगा, वही उठाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी चार जगहों पर खर्च करता है, दीनार अनफक्तहु फी सबीलिल्लाह, कि एक वो दीनार है जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है, दूसरा वो दीनार है वदीनार अनफक्तहु अला रकबा, एक वो दीनार है जो गर्दन के आज़ाद करने में, किसी गर्दन को छुड़ाने में, आज़ाद करने में अपना माल खर्च करता है, एक वो दीनार है, तीसरा मसाकीन पर खर्च करता है, चौथा वो दीनार है जो अपने अहले अयाल पर खर्च करता है। चार किस्म के आदमी रास्तों में खर्च करता है। आखिर में आपने फरमाया आज़मुहा अजरन, सबसे ज़्यादा अजर का जो मुस्तहिक है वो अपने अहले अयाल पर जो आदमी खर्च करता है वो सबसे ज़्यादा अजर का मुस्तहिक है। उमूमन देखने में ये आता है कि आदमी घर से बाहर दोस्त अहबाब फलां फलां सब जगह जो है ऐसा नज़र आता है जैसे हातिम ताई है, दिल खोल कर खर्च किया जाता है, सब कुछ होता है, लेकिन बीवी बच्चे आलो औलाद के लिए बिल्कुल एकदम तंग नज़रिया रखते हैं, बिल्कुल जो है खर्च बखीली से काम लिया जाता है। जबकि इस्लाम हुक्म देता है कि आप पर बीवी बच्चों पर खर्च करना ये सबसे ज़्यादा अफजल है। दोस्त अहबाब बाद में हैं, इनका कोई आपको पूछताछ नहीं होगी, लेकिन वही अगर बीवी बच्चों के सिलसिले में खर्च ना किया जाए तो इस सिलसिले में एक बाप और एक शौहर को पूछताछ होगी। तो इस्लाम ने कहा कि बाहर नहीं, सबसे पहले घर के अंदर माँ बाप पर, अपने बीवी बच्चों पर, जो भी आपके मातहत रहते हैं, सबसे ज़्यादा खर्च के जो मुस्तहिक हैं वो हमारे अपने बीवी बच्चे हैं। तो ये इस्लाम ने ताकीद की, तालीम दी है कि इस सिलसिले में खर्च किया जाने वाला पैसा सबसे ज़्यादा अजर का मुस्तहिक अपने अहले याल पर है। तो ये चौथा हक है कि वालिदैन को ज़रूरी है कि अपने आलो औलाद के सिलसिले में, खर्च करने के सिलसिले में हमेशा बखीली से काम ना लेंगे, बल्कि अपनी जायज़ जो भी ज़रूरियात हैं उसको पूरा करना एक बाप पर ज़रूरी। बाप के सिलसिले में यह हक इस्लाम ने बतलाया है। इन सारे हकूक़ में एक और हक जो इस्लाम ने बतलाया सबसे ज़्यादा ये है कि माँ बाप अपने बच्चों को जहन्नम की आग से बचाएं। माँ बाप, एक और हक इस्लाम ने जो बतलाया पांचवा हक, अपनी आलो औलाद को जहन्नम की आग से बचाएं। जैसे मैंने खुतबे मसनूना के बाद जो आयत पढ़ी, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कु अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, ए ईमान वालों अपने आप को भी और अपने अहले अयाल को भी जहन्नम की आग से बचाओ, जिसका ईंधन क्या है, इंसान और पत्थर हैं। इंसान और पत्थर जिसका ईंधन बने, उस आग से अपने आप को भी अपने अहले अयाल को भी बचाना, ये सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी माँ बाप पर है। माँ बाप बच्चों को सबसे पहले तौहीद की तालीम दें, अल्लाह की मारिफत के सिलसिले में बच्चों को सिखलाएं, अल्लाह की ज़ात के सिलसिले में बताएं और वहदानियत का इकरार कराएं। तौहीद की तालीम बुनियादी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से और इसी तरीके से दीन के ताल्लुक से बुनियादी चीज़ें सिखलाना माँ बाप पर फ़र्ज़ है।
ये जहन्नम की आग से बचाना है। कल क़यामत के दिन आखिरत का जो तस्करा है उस सिलसिले में अपनी औलाद को आगाह करना, इस सिलसिले में जवाबदही, ये सारी चीज़ें पैदा करना, ये ज़रूरी है। तो लिहाजा ज़रूरत है कि माँ बाप इस सिलसिले में अपनी औलाद को जहन्नम की आग से बचाना ये सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदारी है, सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है कि अपनी औलाद को जहन्नम की आग से बचाया करें। इस सिलसिले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार तरबियत के जो पहलू हैं उसको उजागर किया। उसी में कहा कि जब तौहीद की तालीम सबसे पहले अपने बच्चों को देंगे, उसके बाद दूसरे नंबर पर नमाज की तालीम दें। तरबियत का पहलू है ये, नमाज की तालीम दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 7 साल के बच्चों को नमाज की तालीम दें, आप सिखलाएं उनको, तरबियत करें। मसाजिद में ऐसे बच्चों के लिए जगह रखनी चाहिए, इन बच्चों का दाखिला आना जाना होना चाहिए। अपने से बड़ों को देख कर वो इस्लाम के माहौल में ढलने की कोशिश करेंगे, इस्लामी तालीमात को अपनाने की कोशिश करेंगे। वक्त की पाबंदी, इन सारी चीज़ों से और बुराइयों से, अपने आप की वक्त बेकारी, इन सारी चीज़ों से हमारी नस्लें अपने आप को बचा कर रखेंगी। ये तालीम, ये सारी चीज़ें सिखाना माँ बाप का फ़र्ज है। माँ बाप का फ़र्ज़ है कि अपने आप को जहन्नम की आग से बचाएं। ये नहीं कि आप स्कूल भेज दिए या कि एक घंटे का मदरसा भेज दिए तो अपने आप को समझ जाए कि मैं बहुत बड़ा काम कर दिया, औलाद के जो हकूक़ हैं वो अदा कर दिए। ये हकूक़ नहीं है, ये औलाद के हक से अपने आप को किनारा कशी इख्तियार करना है। आप अपनी औलाद की निगरानी करें, उस पर सख्त कार्रवाई करें, पकड़ें, उनकी निगहबानी करें, आप अपनी जिम्मेदारी अदा करें, बार बार अपनी औलाद से पूछताछ करें, मस्जिद को खुद ले आया करें। ऐसे नहीं कि मस्जिद को ऐसे बच्चों को लाएं जो अभी 2.5 साल है, 3 साल है, इन बच्चों को लाकर माँ बाप कहते हैं, सहाबा इकराम के ज़माने का हवाला देते हैं कि बच्चे मस्जिद में आते हैं। मैं आपसे कहता हूं कि आप 10 साल के बाद के जो बच्चे हैं नहीं, उनको लाएं अपने साथ, कमाल की बात है आपकी। क्योंकि आप बालिग होने के बाद बच्चों को नहीं लाते हैं, 7 साल 8 साल 10 साल 11 साल के बच्चों को आप नहीं लाते, उसको कह भी नहीं सकते आप, इतना भी इख्तियार आपने नहीं रखा है। क्यों? तरबियत में कमी है। ये सारी चीज़ें अपनी औलाद को जैसी तरबियत करेंगे वैसे ही वो परवान चढ़ेंगे। तो आप बजाय 2.5 साल 3 साल के बच्चे को कम से कम समझदारी हो, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 साल को कहा तरबियत का ये पहला मरहला है, इस पर आप कार्रवाई, इस पर जो है बच्चों को ले आए, थोड़ा बहुत समझबूझ रखता है, जहां मस्जिद के आदाब को मलहूज रखेगा, जहां नमाज की अहमियत उसके अंदर रहेगी, इन सारी चीज़ों को जानता है, तो ऐसे बच्चों को माँ बाप लाए, ये ज़्यादा आप पर फ़र्ज़ है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जो हुकूक़ इस्लाम ने बतलाया, कहा कि माँ बाप अपनी औलाद को जहन्नम की आग से बचाएं। ये इस्लाम ने हक बतलाया माँ बाप का कि अपनी आलो औलाद की तरबियत इस अंदाज से करें कि वो दुनिया में क्या करें, आपके जाने के बाद भी इस दीन पर बाकी रहें, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर चलते रहें। तो ये माँ बाप इस चीज़ की फ़िक्र करना, ये उनका हक़ है कि वह औलाद को इस सिलसिले में तंबीह करें, तरबियत करें, आगाह करें, ऐसे ही माहौल में उनको परवान चढ़ाने की कोशिश करें। इस्लाम ने बेशुमार हुकूक़ बतलाए, उनमें से एक हक ये भी बतलाया कि जहां इस्लाम ने तालीम दी कि माँ बाप अपनी औलाद के सिलसिले में दीनी नक्ते नज़र से उनकी परवरिश करें, दीनी नाहिये से परवरिश करें, कल क़यामत के बारे में उनकी सोचें, जहन्नम की आग से बचाएं, इसी तरीके से दुनिया के ताल्लुक से कहा कि दुनियावी नज़रिए से भी उनकी परवरिश करें, अपनी आला औलाद को फ़कीर ना बनाए, अपनी आला औलाद को मिस्कीन ना बना, मोहताज ना बनाए किसी का, तुम्हारे दुनिया से चले जाने के बाद वो फ़कीर ना बन जाए, ऐसा भी मत छोड़ो आला औलाद को, इतना माल कम से कम रख जाओ कि तुम्हारे चले जाने के बाद वो आला औलाद अपना गुजर बसर सही तरीके से कर सके। साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़िया मशहूर है कि साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कहा अल्लाह के रसूल, मेरी एक ही बेटी है, मैं माल का अक्सर और बेशतर हिस्सा जो है इस्लाम की राह में सदका कर देना चाहता हूँ। तो कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, नहीं कर सकते। कहा आधा माल सदका कर दूंगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आधा माल भी नहीं कर सकते। तो कहा अल्लाह के रसूल, एक तिहाई हिस्सा, 1/3 हिस्सा मैं खर्च कर दूंगा। कहा तब तो ठीक है। फिर हदीस में आपने फरमाया ये भी बहुत ज्यादा है, तो ये भी बहुत ज्यादा है। तो इस्लाम ने जहां अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की इतनी बड़ी फजीलत सब बताई, लेकिन औलाद के सिलसिले में भी माँ बाप को कहा
यह हक है माँ बाप का कि अपने दुनिया से चले जाने के बाद औलाद को फकीर बनाकर मत जाए, इतना माल छोड़ जाए। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साद बिन अबी वक्कास से कहा कि तुम अपनी औलाद को इतना माल छोड़ जाओ, इससे बेहतर है कि तुम जो है अपनी औलाद को फकीर बनाकर दुनिया से चले जाओ, ये बेहतर है। तो जहां इस्लाम ने अब आखिरत की फिक्र के ताल्लुक से अपनी औलाद के बेशुमार हुकूक बतलाए, उनमें से एक हक ये भी बतलाया कि अपनी औलाद को, औलाद के जो हक है माँ बाप पर, वो ये कि माल इतना छोड़ जाए कि आपके दुनिया से चले जाने के बाद उस माल से उनका गुजर बसर आराम से हो सके। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में बतलाया। इसी तरीके से एक और हक ये है माँ बाप का अपनी औलाद पर, जहाँ बेशुमार इस्लाम ने हुकूक बतलाए उनमें से एक हक ये भी बतलाया कि जब बच्चे इस उम्र को पहुंच जाए, जब उनकी शादी करना हो, बच्चा हो या बच्चा बच्ची, बुलूगत के बाद जिस उम्र को पहुंच जाते हैं, तो शादी ब्याह का बंदोबस्त करना और साथ साथ उनकी रजामंदी के साथ, दोनों तरफ से इसमें पहलू हैं। माँ बाप को भी कुछ चीज़ें इसमें रियायत करनी पड़ती हैं, औलाद के भी सिलसिले में कुछ रजामंदी उनको लेनी पड़ती है। औलाद को सबसे पहले ये सोचना चाहिए कि माँ बाप मेरे हक में कभी बुरा फैसला नहीं करते, माँ बाप कभी मेरा बुरा नहीं चाहते, माँ बाप हमेशा अच्छा ही सोचते हैं अपनी औलाद के सिलसिले में। लेकिन औलाद बसा औकात कभी कभी किसी रिश्ते से नाराज होती है या कि उसको पसंद नहीं होता है, ये पसंद नापसंदगी का इजहार बसा औकात इस नज़रिए से होता है कि वो अखलाक वाले नहीं होते या तो इज्जत वाले नहीं होते, फलां फलां नहीं होते। इस नज़रिए से अगर अपनी औलाद माँ बाप को ये कहती है कि मैं फलां जगह नहीं करूँगा, तो यह हक है औलाद का कि हम औलाद की बात को सुने, फिर उसके बाद उसकी बात को कबूल करते हुए अपना नज़रिया बदल लें। ऐसा नहीं हो सकता कि मैं माँ बाप जो भी नज़रिया कायम करते हैं या औलाद के सिलसिले में जो रिश्ता मंजूर है, गरचे कि वो सही है, गलत है, अच्छा है, बुरा है, कुछ नहीं है, माँ बाप का फैसला है, इस नज़रिए से अगर थोपेंगे, इसलिए कि ज़िंदगी करना लड़का या लड़की को है, माँ बाप को नहीं है। जिस रिश्ते को आप बच्चे या बच्ची के साथ करा रहे हैं, ये उसके साथ रहना है, तो लिहाजा उसकी भी रजामंदी इस्लाम ने कहा लेना चाहिए। ये भी हक है माँ बाप का कि अपनी आला औलाद के सिलसिले में अपने अंदर एक दोस्ताना माहौल पैदा करें, दोस्ताना माहौल पैदा करें। बेशुमार चीज़ें ऐसी हैं, वालिदैन और औलाद के दरमियान दूरियां होने की वजह से बेशुमार मसाइल घर के आपस में हल नहीं हो पाते, हल नहीं हो पाते। अगर वही औलाद अगर वालिदैन को सिलसिले में दोस्त समझते हैं, तब ऐसी सूरत में अपनी सारी चीज़ें उनके पास रखेंगे, अपने हक का मुतालबा उनसे करेंगे, वरना ये दूरियां अगर रहेंगी तब ऐसी सूरत में बसा औकात अपने जायज़ जो हक है वो भी बसा औकात ख़त्म हो जाते हैं या अपने जायज़ हक से दस्तबरदार हो जाते हैं। तो ये इस्लाम ने कहा वालिदैन को कि कहा अपनी औलाद के सिलसिले में इन सारी चीज़ों के बारे में गौर करें, अपनी औलाद को एक ऐसा माहौल फराहम करें, इस्लामी नज़रिए से तरबियत करें। तो ये सारी चीज़ें आगे जो जो भी हुकूक इस्लाम ने बतलाए वो सारे हुकूक की अदायगी में आसानी होती है, उन सारी हुकूक की अदायगी में आसानी होती है। इन सब चीज़ों के बारे में वालिदैन गौर व फिक्र करना चाहिए कि सबसे पहले औलाद के हक हुकूक के सिलसिले में हम अपनी जिम्मेदारी अदा करें, अपने फ़राइज़ को पूरा करें, फिर उसके बाद इस उम्मीद के साथ रहें कि आने वाले दिनों में औलाद हमारे हुकूक अदा करेगी। एक तरफा कभी नहीं होता, एक तरफा अगर रहा तो समाज बिगड़ जाएगा, मुआशरा बिगड़ जाएगा, जिससे बेशुमार बुराइयां जन्म लेती हैं बेशुमार। इसीलिए औलाद आजकल जो माँ बाप कहते हैं कि औलाद बागी बन चुकी है, ये बागी बनने का मतलब क्या यही है, हुकूक की अदायगी में जब कमी होगी तब इसी सूरत में औलाद बसा औकात बागी बन जाती है, बसा औकात औलाद वालिदैन की नाफरमान होती है या कि उल्टा असर होता है उसका, हर चीज़ जो है माँ बाप के उल्टा करना चाहते हैं, उनके नज़रियात बदल लेते हैं। तो ये माँ बाप सबसे पहले अपने हुकूक के तई औलाद के सिलसिले में गौर व फिक्र करना, फिर उस सिलसिले में जो फ़राइज़ अल्लाह ताला ने बतलाया तरबियत के सिलसिले में, परवरिश के सिलसिले में, सारी चीज़ों के हुकूक अपनी ताकत के मुताबिक अदा करते रहना चाहिए। इसी ताल्लुक़ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हक बतलाया, कहा कि औलाद के दरमियान इंसाफ होना चाहिए, औलाद के दरमियान इंसाफ होना चाहिए, चाहे वो लड़के हो चाहे वो लड़कियां हो, दोनों सिलसिले में बराबर रहें। माँ बाप जो है औलाद के सिलसिले में इंसाफ से काम लें। जैसे नुमान इब्न बशीर रजी अल्लाह तआला अन्हु का वाकया है, जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर एक बेटे को उन्होंने कुछ दिया था तोहफे में,
उसके पर गवाह चाह रहे थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने फुलां बेटे को ये चीज दी है, इस पर गवाह रहे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, क्या आपकी दूसरी औलाद भी है? तो कहा हाँ। क्या उनको भी आपने बराबर का हिस्सा दिया? कहा नहीं दिया। कहा तब तो फिर मैं ऐसे सिलसिले में गवाह नहीं बन सकता, या तो आप इसको वापस ले लो या फिर इसी तरीके से अपनी सारी औलाद के दरमियान ये चीज बराबर तकसीम कर दो, तब जो है मैं इस बात पर गवाह बन सकता हूं। तो औलाद के सिलसिले में हमेशा इंसाफ से काम लेना चाहिए, इंसाफ से, चाहे वो लड़के हो चाहे वो लड़कियां हो, हर दोनों सूरतों में माँ बाप औलाद के सिलसिले में इंसाफ से काम ले। वरना अगर औलाद के सिलसिले में कुछ अगर ऊंच नीच हो जाए, या है कि हम किसी एक को हम ज्यादा चाहने लगे, ज्यादा उसको देते रहेंगे, तो दूसरी औलाद बागी बनकर उभरेगी, माँ बाप के हक में बागी बन जाएगी। इन सारी चीजों से अपने आप को बचाना चाहिए, दूर रखना चाहिए। तो सबसे पहले इस्लाम ने माँ बाप को कहा कि अपने हकूक की अदायगी करें। इस सिलसिले में सबसे पहले माँ बाप को अपने हकूक अदा करते रहे, तब इसी सूरत में दोबारा लौट के जो है हकूक जो औलाद के वालिदैन पर होते हैं वो आने की उम्मीद रहती है। वरना एक तरफा सिर्फ औलाद को हम बतलाएं, उसके बारे फजीलत बतलाएं, माँ बाप के हकूक फुला हैं सब हैं, लेकिन माँ बाप अपने औलाद पर हकूक कैसे अदा करें, इस सिलसिले में भी क्या है, तालीम देना ना देते रहना, और इसी तरीके से उजागर करना कि इस्लाम ने दोनों तरफ से समाज के दोनों जानिब कहा कि इसके भी हक हैं, इनके भी हकूक हैं। दोनों हकूक की अदायगी के साथ ही समाज एक बेहतरीन समाज तश्कील पाता है, एक बेहतरीन मुआशरा जन्म लेता है, खानदान, कबीले, कुंबे, घराना सब एक बेहतरीन वजूद में आता है। वरना सिर्फ एक तरफा रहेगा तो ऐसी सूरत में बेशुमार बुराइयां, बेशुमार खराबियां खानदानों में, समाज के अंदर, घरानों में देखते हैं आप। एक औलाद को चाहने की वजह से औलाद दूसरी बागी बन जाती है, या माँ बाप से नफरत करने लगती है, समाज के अंदर ये सारी चीज़ें इसीलिए जन्म लेती हैं। तो सबसे पहले माँ बाप को चाहिए कि अपने औलाद के तय कुरान और सुन्नत जो हकूक बयान किए हैं, उन हकूक की अदायगी के सिलसिले में हमेशा अपने आप को चौकन्ना रखें, इसी सिलसिले में अपने हकूक अदा करते रहें। अपने जो फ़राइज़ कुरान और हदीस ने, शरीयत ने, अल्लाह और उसके रसूल ने जिन तालीमात की बुनियाद पर हमें बतलाई, वैसे ही हम अमल करते रहें, ताकि हम औलाद ऐसी तरबियत करें, अपनी औलाद को ऐसी बनाएं समाज का एक बेहतरीन हिस्सा, हम एक अच्छे मुसलमान, एक सच्चे मुसलमान, एक बेहतरीन इंसान बनाए जो सलीमुल फितरत हो, जो अक्ल सलीम रखती हो, ऐसे इंसान को समाज का एक हिस्सा बनाकर छोड़ना चाहिए। तो लिहाजा इस सिलसिले में वालिदैन सोचना, गौर व फिक्र करना, कुरान और सुन्नत की तालीम को अपनाना और उसी के मुताबिक अमल करनी चाहिए। बस इन्हीं चंद बातों पे अपनी बात ख़त्म करता हूँ। आखिर में अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला इस्लाम ने जो वालिदैन पर औलाद के सिलसिले में जो हुकूक बतलाए, उन हुकूक की अदायगी सही मानों में करने के अल्लाह तौफीक अता फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे, इस्लाम और ईमान की हालत में ज़िंदा रखे, खातिमा बिल खैर फरमाए, सुए खातिमा से महफूज फरमाए। आमीन। वसल्लल्लाहु वसल्लम वबारक अलैहि वअला आलिही व असहाबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।